ये दोनों एक साथ रहने लग गया है, चोंच से चोंच मिलाने लग गया। आज लाया तो आज ही से मिलाने लग गया। ये दोनों एक साथ रखा मैंने, जो कि सही है, जोड़ी सही है इसकी। और ये वाला जो है अलग है, इसको इसका पंख नहीं हो रहा है। तो मैंने भैया से पूछा कि हाँ वो कुछ दवाई के बारे में कहा, बोला तो वो दवाई मैंने दे दिया इसमें। और ये दोनों चोंच में चोंच मिला रही है, देखिए देखिए। ये दोनों मैंने एक साथ रखा, जो कि जोड़ी सही है इन दोनों की इस चक्कर में। ठीक है फ्रेंड।